एक ही सफ में खड़े हो गए हॉर्स पावर, पावर है बाकी जमातों की पावर जो है, वो पावर है सिर्फ कराची वालों से कब तक तो खराज लेंगे हमारे साथ एम के एम पाकिस्तान के सीनियर रहन डॉक्टर फारूक सत्तार साहब मौजूद है एन ए टू फोर्टी वन का हल्का दो मुख्तलिफ बस्तियों पर मुश्तम तो है तो हमने ये फैसला किया, किया कि हम इन दोनों बस्तियों को आपस में मिलाएंगे और जो जाली डोमिसाइल पे नौकरियां दी गई हैं उसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया इंशाल्लाह वो केस जीतेंगे पांच लाख नौकरियां हमारी वापस मिलेगी कराची को कितना नजरअंदाज किया गया है अब इस्लामाबाद को रावलपिंडी को और लाहौर पिशावर कोयटा को समझना चाहिए कि कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है जो शहर चार अरब का टैक्स दे उसको चालीस अरब की खैरात मिले तो डिफेंस के लिफ्टन का भी नंबर नहीं आएगा हमें कोई दावा करने की जरूरत नहीं है मरदम शुमारी में हमने कराची की पिछहत्तर लाख लापता आबादी बाजिया कराई नफरतें खत्म कर दी अब पख्तून हो महाजिर हो सिंधी बोलो सराय की हम सब मिलकर इन बच्चों के लिए ये वोट मांग रहे हैं फिर काम करती है शहर में तो वो एम के एम करती है पहले भी पानी एम के एम ने दिया इस बार भी एम के एम देगी आप देख रहे हैं न्यू डिजिटल और मैं हूं अनजार अहमद इलेक्शन जैसे तेजी से करीब आ रहे हैं वैसे तमाम पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा जो है वो तेजी से जो है वो इलेक्शन कम्पेन करते हुए नजर आ रहे हैं हमारे साथ एम के पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर तो फारूक सत्तार साहब मौजूद हैं जो कि अपने हल्के में यहाँ पर कंपेन करने आए हुए हैं इनसे जानते हैं सर आप हल्का एन ए से कल लड़ रहे हैं क्या सूरत हाल है क्या कह रहे हैं कराची वाले एन ए का हल्का आ, दो मुख्तलिफ बस्तियों पर मुश्तम है एक तरफ डिफेंस और क्लिफ्टन आ, में वो लोग हैं जो तजारत से कारोबार से सनत से या आ, उन पेशों से ताल्लुक़ रखते हैं जो आ, बहुत ज्यादा तो आ, आला सतह के पेशे हैं डॉक्टर हैं इंजीनियर हैं वकला हैं आईटी के माहिर हैं तो डिफेंस क्लिफ्टन का वो इलाका है लेकिन पाकिस्तान चौक बंस रोड सदर का इलाका और उसी से मुलका ये सिंध सेक्रेटेरिएट की जो एक बस्ती है अल्लाह वाली कॉलोनी तो यहाँ पर भी आईटी के पढ़े लिखे लोगों की कमी नहीं है यहाँ भी डॉक्टर और इंजीनियर इन बस्तियों से भी निकले हैं लेकिन अब तो डिफेंस और क्लिफ्टन में भी वही मसला है कि वहाँ भी बारिशें जब होती हैं तो उनके घरों में पानी आता है अब उन्हें भी अंदाज़ा हुआ है क्या आटे दाल का भाव क्या भाई कराची को कितना नज़रअंदाज किया गया है अब इस्लामाबाद को रावलपिंडी को और लाहौर पिशावर कोयटा को समझना चाहिए कि कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है कराची चलता है तो इस्लामाबाद लाहौर रावलपिंडी कोयटा और पिशावर चलता है लाड़काना जैकबाबाद और कश्मोर भी चलता है तो पहली बात तो जो शहर चार हजार अरब का टैक्स दे उसको चालीस अरब की खैरात मिले तो डिफेंस के लिफ्टन का भी नंबर नहीं आएगा उसमें अल्लाह वाली कॉलोनी का, का नंबर विचारो गरीबों का कहाँ से आएगा बंस रोड पाकिस्तान चौक पी कॉलोनी दिल्ली कॉलोनी और हिजरत कॉलोनी श्री कॉलोनी तो पंजाब कॉलोनी इनके नंबर भी नहीं आए ये मेरे हल्के हैं तो हमने ये फैसला किया, किया कि हम इन दोनों बस्तियों को आपस में मिलाएंगे यहाँ से पढ़े लिखे नौजवानों को निकालेंगे उनका डेटा बनाएंगे और जो जाली डोमिसाइल पे नौकरिया दी गई हैं उसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया इनशाला वो केस जीतेंगे पांच लाख नौकरियाँ हमारी वापस मिलेगी इनशाला तो उसमें हम डिफेंस के लिफ्टन के जो आईटी के, के कंसल्टेंट है आला तालीम याफ्ता इंजीनियर मैकेनिक जो बाहर जा रहे हैं हमारा नौजवान मुल्क में तंग है नौकरी नहीं है लोगों के तालीम की कोई इज्जत और कदर नहीं है तो हम तालीम की कदर को कराची की कदर को तस्लीम करेंगे इन और उन्हें यहाँ रोजगार देंगे अच्छा रोजगार देंगे तो हमने ये फैसला किया है कि एक ही सफ में खड़े हो गए डिफेंस और बंस रोड ना कोई बर्गर रहा ना कोई बन तबाव तो हम बर्गर और बन तबाब को मिलाएंगे ये बताए कि कराची में इलेक्शन के हवाले से तमाम सियासी पार्टियाँ जो है वो सरगरम हैं जमात इस्लामी कहती है कि हल सिर्फ जमात इस्लामी है कराची का पीपल्स पार्टी कहती है कि एक नए तरह से वापस आएंगे एम के एम के एम के एम पाकिस्तान की क्या प्लान है एम के एम पाकिस्तान कह रही है हमें कोई दावा करने की जरूरत नहीं है एक साल से हम जिस तरह काम कर रहे हैं मेहनत कर रहे हैं दोबारा कनेक्ट कर रहे हैं आवाम से लोगों से और मरदम शुमारी में हमने कराची की पिछत लाख लापता आबादी बाजियाब कराई एक कौमी असम्बली की सीट हमारी बढ़ गई एक तीन सूबा इसम्बली की सीटें बढ़ गई फिर अगर मैं विजन हूँ तो मेरे साथ पी एस एक सौ दस में शारक एक आई टी का कंसल्टेंट नौजवान है एक तजुर्बा रखने वाला इफ्तार कायम खानी जो कि रिटायर्ड अफसर है और मास्टर प्लान कराची का इन्होंने बनाया तो कराची की मालूम कराची के बारे में कि पानी गटर बिजली गैस निकासी है आप और इसकी जो अच्छी आबादियाँ हैं इसमें तामीर का शोभा पार्क प्ले ग्राउंड घरेलू सनतें कैसे बनेगी कहाँ बनेगी ये इफ्तखार कायम खानी भाई को हम अपने साथ इन श्ला ला रहे हैं तो अल्लाह ने चाहे जो हम हम लोग फिर पख्तून हमारे साथ हैं इकबाल महसूद शराब से खड़े हो रहे हैं एम क्यू एम पतंग के निशान पर और केमाड़ी से हमारी उस्मान ये वो इलाके हैं जहाँ एक पंद्रह बीस साल पहले एम क्यू एम वाले वहाँ जा नहीं सकते थे इतना हम, हम लोगों के दरमियान गलत फहमियाँ और नफ़रत पैदा की गई थी लेकिन वो गलत फहमिया भी हमने दफन कर दी नफरतें ख़त्म कर दी अब पख्तून हो महाजिर हो सिंधी बोलो सराय की हजारे वाल कश्मीरी गिलगी मिलती हम सब मिलकर इन बच्चों के लिए ये वोट मांग रहे हैं ये मेरा वोट नहीं येखार भाई का वोट नहीं ये इन बच्चों का वोट है हम लिए मांग रहे अब की बार कराची पर किसका होगा अब की बार कराची इन बच्चों का होगा कराची वालों का होगा और हम उन्हीं के हवाले करेंगे और उन्हीं के सलाह मशवरे से उनके मसाइल को हल करेंगे उसमें बिजली और गैस वालों को थोड़ा टाइट करेंगे इन और अगर पंजाब में गैस आ रही कराची में नहीं आ रही तो अगर कुएं खाली हो गए तो भाई पंजाब में तो कोई कुआ है ही नहीं, नहीं सिंध में कुआ सिंध में कुआ है कुएं हैं बलोचिस्तान में है लेकिन सिंध में गैस नहीं बलोचिस्तान में नह पंजाब में अभी भी गया सारी कैसे भाई तो हर जगह फिर बराबर होना चाहिए सबको पेट पर पत्थर बांधना चाहिए सिर्फ कराची वालों से ही कब तक तो खराज लेंगे कराची वाले चार हज़ार अरब का टैक्स दें चालीस अरब की खैरात मिले उनका हाथ चार सौ अरब है चार सौ अरब मिल जाए तो ट्रेन चलाएंगे सर्कुलर चार सौ अरब मिल जाए के फोर पैंसठ करोड़ गैलन पानी देंगे दस करोड़ गैलन पानी के थ्री भाई ने दिया दस करोड़ गैलन के uh, टू पानी मैंने दिया जब मैं मेर था मुस्तफ़ा उसके बाद तो पंद्रह सालों से पानी नहीं आया तो लोगों को पता है कि अगर कोई काम करती है शहर में तो वो एम के एम करती है पहले भी पानी एम के एम ने दिया इस बार भी एम के एम देगी क्योंकि एम के एम का ताल्लुक जो है वो हुसैनी काफिले से जमाते है बाकी जमातें आती हैं वो यजीदी बन जाती हैं पानी बंद कर देती हैं सारी चीज़ों की शॉर्टेज होती हम सर तालीम को बेहतर करेंगे स्कूलों को अच्छा बनाएंगे नई यूनिवर्सिटी बनाएंगे साउथ में भी और वेस्ट में जाएगी यूनिवर्सिटी सरकारी एक ही सरकारी यूनिवर्सिटी फिर अस्पताल वेस्ट में भी एक अच्छा अस्पताल सरजानी टाउन आ, वहां पर भी एक अच्छा अस्पताल हम बनाए में से. बता दें आपके इलेक्शन कंपेन काफी मुख्तलिफ है आप रक्षे में भी समारोह के लोगों को आगाही दे रहे हैं दीगर पार्टी जो है वो मुख्तलिफ इलेक्शन कंपेन कर रही है कितनी है आपकी और दीगर सियासी जमातों की देखिए एम के एम वाद मिडल क्लास आम आदमी की पार्टी है शहरों से ताल्लुक है इसका और पढ़े लिखे लोगों की है और वो लोग जो आ, सियासत आ, हम पे जो परसेप्शन या हमारा जो तासर बना था ना गलत लेकिन आप लोगों को नजर आ रहा है भाई काम करने वाला मेयर कौन था मुस्तफ़ा कमाल भाई काम करने वाला मेयर कौन था फारूक सत्तार नेमतुल्ला साहब ने भी काम किया तो हमने उससे इनकार नहीं किया लेकिन नेमतुल्ला साहब का सारे रिकॉर्ड तोड़े मुस्तफ़ा कमाल भाई नेमतुल्ला साहब को भी मुशरफ की सरपरस्ती थी उन्हीं के फंड्स थे लेकिन उनसे कई गुना ज्यादा काम किए मुस्तफ़ा कमाल भाई इसका मतलब एम क्यू एम की पावर जो है ना वो हॉर्स पावर है बाकी जमातों की पावर जो है वो डोंकी पावर है मैं मैं कह रहा हूँ कि देखें वो दावे कर रहे हैं ना कराची उनका आठ फरवरी बता देगी कि कराची कराची वालों का और कराची की जो जमात है वो एम पाकिस्तान है